हाय, गुड इवनिंग। कैसे हैं सभी? आशा करता हूँ सभी अच्छे होंगे। मेरे से अभी मैसेज में 1-2 दिन पहले किसी ने पूछा था कि आईसीयू में मरे हुए पेशेंट को वेंटिलेटर पर ऐसे ही रखे रहते हैं, क्या ये बात सही है? एक्चुअली किसी भी हॉस्पिटल में मरे हुए पेशेंट को ऐसे ही वेंटिलेटर पर नहीं रखते हैं। पहली बात तो ये एक सोच है आप लोगों की, मगर मरे हुए पेशेंट को कोई भी वेंटिलेटर पे नहीं रखता। जब वो मर जाएगा तो डिक्लेयर कर देंगे, बता देंगे कि जी पेशेंट आपका एक्सपायर हो गया है। और ऐसा नहीं है, किसी ने पूछा था कि वो पैसे बनाने के चक्कर में प्राइवेट हॉस्पिटल ऐसा करते हैं और हमारा पेशेंट मूवमेंट कुछ कर नहीं रहा और हॉस्पिटल में वेंटिलेटर पर रख रखा है, 2-3 दिन हो गए, उसके हाथ पैर चल नहीं रहे और कुछ भी उसका बॉडी मूवमेंट नहीं है, तो हम कैसे मान लें कि पेशेंट ज़िंदा है? एक्चुअली बात ये होती है जी कि मरा हुआ इंसान जब तक नहीं होता जब तक उसका हार्ट चलता है। जो हमारा हार्ट है, जब तक हार्ट वर्किंग कर रहा है इंसान ज़िंदा होता है। मरा हुआ हम उसको जब कहेंगे जब उसका हार्ट काम करना बंद कर देगा। अब आपके पेशेंट को प्रॉब्लम क्या है वो तो मुझे पता नहीं, किस कारणवश से वो वेंटिलेटर पर गया है तो वो भी मुझे पता नहीं। एक्चुअली आपने देखा है, अगर पेशेंट वेंटिलेटर पे है तो कई कहानी होती हैं, उसको प्रॉब्लम क्या है वो मेरे को मालूम नहीं, तो इसलिए मैं सारी चीज़ें तो ऐसे नहीं बता सकता कि क्या है दिक्कत, किस वजह से वो वेंटिलेटर पे गया है। मगर अगर पेशेंट वेंटिलेटर पे है तो देखो, एक तो पेशेंट को जब हम इंटूबेट करते हैं तो इंटूबेशन के समय उसको सेटेशन चलाना पड़ता है। अगर पेशेंट को हम सेटेशन नहीं, मतलब उसको सुला के नहीं रखेंगे तो पेशेंट वेंटिलेट नहीं होगा। वेंटिलेट नहीं होगा तो फिर वो ठीक नहीं होगा, जो भी XYZ उसको बीमारी है वो ठीक नहीं होगी। अब डिपेंड करता है कि पेशेंट को प्रॉब्लम क्या थी, किस वजह से वो वेंटिलेटर पे गया। कई बार क्या होता है कि अगर पेशेंट ऑक्सीजन की कमी की वजह से वेंटिलेटर पे जाएगा, जैसी बात है, अगर ऑक्सीजन उसको पर्याप्त मात्रा में नहीं मिली हो और इंटूबेट करने से पहले अगर उसकी ब्रेन में इंजरी हो गई हो, ब्रेन इंजरी हो गई हो, तो पेशेंट ज़िंदा तो रहेगा मगर उसके बॉडी मूवमेंट नहीं करेगी। तो हो सकता है कि आपके पेशेंट को हाइपोक्सिया इंजरी हुई हो। हाइपोक्सिया इंजरी होने पर पेशेंट के हाथ पैर, बॉडी कोई भी पार्ट उसका मूवमेंट नहीं करेगा। वो सिर्फ ये है कि जब तक उसका हार्ट चलेगा जब तक वो पेशेंट ज़िंदा रहेगा। अब डॉक्टर की लाइन में जब तक पेशेंट को मरा हुआ नहीं कह सकते, जब तक उसका हार्ट ना रुक जाए, जब तक उसका हार्ट काम कर रहा है तो वो पेशेंट ज़िंदा है, चाहे उसका बॉडी का कोई भी पार्ट काम करे नहीं करे। तो उसको हम जब तक मरा हुआ नहीं कह सकते। अगर फिर भी आपको ये लगता है कि हॉस्पिटल में हमारा पेशेंट ऐसे ही रखा है, मतलब वेंटिलेटर पे, तो पहली बात, वेंटिलेटर पे मरे हुए पेशेंट को ज़्यादा टाइम कोई नहीं रख सकता है। एक आध ऐसा हो कई बार, मतलब चलो वो चीज़ एक अलग चीज़ हो गई, मगर कोई भी प्राइवेट हॉस्पिटल ऐसा नहीं है कि पैसे बनाने के चक्कर में आपके पेशेंट आपका एक्सपायर है और उन्होंने वेंटिलेटर पर रखा हुआ है 3 दिन 4 दिन और आपसे कह रहे हैं नहीं जी पेशेंट ज़िंदा है और इस हाथ पैर उसके काम नहीं कर रहे। तो मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, एक तरीका बता देता हूँ। आपको लगता है कि आपका पेशेंट मरा हुआ है, तो वहाँ आप डॉक्टर से जाके और बोल सकते हैं कि जी हमारे पेशेंट की करंट की ECG करके दिखा दो। अगर पेशेंट ज़िंदा है तो उसकी ECG कुछ इस प्रकार आएगी, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो, ECG अगर वो करके दिखाते हैं तो ECG का जो ग्राफ है वो इस प्रकार बनेगा। ये ECG है, ऐसे ECG का ग्राफ बनेगा, ये इस तरीके से, जो ऊपर नीचे ECG का ग्राफ बनेगा इस तरीके से। अच्छा,
इस तरीके से अगर ग्राफ नहीं बनता है, ये जो लाइनिंग है, ये जो दिखाई दे रही है ये लाइनिंग, अगर ये सीधी आती हैं, स्ट्रेट हो जाती हैं, बिल्कुल जैसे सीधी दिखाई देती हैं, तो आपका पेशेंट मान के चलो एक्सपायर कर चुका है। तो आप इस तरीके से पेशेंट का पता लगा सकते हैं कि हमारा पेशेंट ज़िंदा है या मरा हुआ है। दूसरी बात, कोई भी जब आईसीयू में जब पेशेंट एडमिट होता है तो उसके ऊपर एक मॉनिटर लगा हुआ होता है। उस मॉनिटर में भी इसी तरीके की ये लाइन जो मैंने ग्राफ दिखाए हैं ईसीजी के, ये जो लाइन है, ऐसी ही लाइन उस मॉनिटर में चलती हुई रहती हैं। तो वहाँ उस मॉनिटर पर जाके आप देख सकते हैं, अगर इस प्रकार से ऊपर लाइन उसमें टेढ़ी मेढ़ी आ रही होंगी तो जाहिर सी बात है कि आपका पेशेंट ज़िंदा है। हो सकता है किसी कारणवश उसको हाइपोक्सिया इंजरी हुई हो। हाइपोक्सिया इंजरी अगर होगी तो पेशेंट का कोई बॉडी का जो पार्ट है वो मूवमेंट नहीं करेगा। अब बॉडी पार्ट मूवमेंट नहीं करेगा तो डॉक्टर उसको जब तक मरा हुआ घोषित नहीं कर सकते जब तक उसका हार्ट नहीं रुकेगा। और जब तक हार्ट पेशेंट का चल रहा है तो डॉक्टर की निगाह, मतलब डॉक्टर के लिए वो ज़िंदा है, चाहे उसका दिमाग काम करे या नहीं करे वो एक अलग बात होती है, मगर पेशेंट को जब तक डॉक्टर मरा हुआ घोषित नहीं करेगा जब तक उसका हार्ट नहीं रुकता है। तो ये चीज़ें हैं और इन चीज़ों से आप पता लगा सकते हैं कि हमारा मरीज़ ज़िंदा है या नहीं है। दूसरी बात देखो, ये एक सोच होती है कि किसी भी मतलब प्राइवेट हॉस्पिटलों में पेशेंट को वेंटिलेटर पर रख देते हैं और पेशेंट में कुछ है नहीं, तो ये हमारी एक सोच है। मेडिकल लाइन में जब तक इंसान का हार्ट नहीं रुकता, जब तक हार्ट उसका बंद नहीं होगा, जब तक वो डॉक्टर के लिए पेशेंट ज़िंदा है, जब तक वो पेशेंट मरा हुआ नहीं है। प्रॉपर जब तक उसका हार्ट रुक जाएगा तभी डॉक्टर डिक्लेयर करेगा कि ये पेशेंट जी मर चुका है। तो बॉडी का जो मूवमेंट है वो ऑक्सीजन की कमी की वजह से ब्रेन इंजरी हो जाती है। जो हमारा दिमाग होता है उसमें ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में नहीं पहुंच पाती है, तो उससे हमारी बॉडी पैरालिसिस हो सकती है, कई मतलब प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो हो सकता है कि आपके पेशेंट को कुछ ऐसी कॉम्प्लिकेशन हुई हो, उसके वजह से उसकी बॉडी के कोई पार्ट हैं वो काम नहीं कर रहे हों। दूसरा तरीका ये भी हो सकता है कि पेशेंट को उन्होंने सेडेशन चला रखा हो, मतलब नींद की, सिंपल भाषा में समझा देता हूँ आपको, कि उन्होंने नींद की दवाई चला रखी हो तो उसके वजह से उसके हाथ पैर काम नहीं कर रहे हैं। अब नींद की दवाई चलाने के बहुत सारे रीज़न होते हैं, वो मैं आपको फिर कभी नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा। तो ये है, तो प्लीज़ ये जो आपकी थिंकिंग है ऐसे नहीं सोचो। कोई भी प्राइवेट हॉस्पिटल हो या गवर्नमेंट हॉस्पिटल, कोई भी इस तरीके की हरकतें नहीं करता कि आपका पेशेंट मर गया है और उन्होंने वेंटिलेटर पर रखा हुआ हो। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। और भी कोई प्रॉब्लम है, कोई समस्या है तो आप मेरे से डिस्कस कर सकते हो। थैंक यू।